बुखार में मुद्रा भी बहुत काम करती है, तो इसके लिए महाप्राण मुद्रा बहुत अच्छी है। इससे भी प्लेटलेट काउंट बढ़ता है और बुखार में राहत मिलती है। देखिए हमारे हाथों की जो अंगुलियां है उसमें थर्ड और फोर्थ फिंगर, रिंग फिंगर और स्मॉल फिंगर के अग्रभाग को अंगूठे के अग्रभाग से लगाएं। दोनों हाथों से करिए। दोनों हाथों को इस तरह थाई पे रख दीजिए और दिन भर में कम से कम 45 से 50 मिनट, 1 घंटा भी कर सकते हैं। इससे आपकी कमजोरी भी दूर होगी, बुखार में राहत मिलेगी, प्लस इससे प्लेटलेट काउंट भी इससे बढ़ता है।